Good morning, dear students. How are you? I hope you all are fine at your home. So let's start English reading. इंग्लिश में बेटा आज हम करेंगे साउंड ऑफ ए. ठीक है, तो सभी बच्चों ने रीड करना है. LED लैड, BAT बैट, CAT कैट, CAP कैप, BAG बैग, FAN फैन, MAT मैट, MAN मैन. अभी आपको साउंड दिए हुए हैं, इन्हीं की साउंड में ये वर्ड्स हैं, हम रीड करेंगे अब. CAB कैब, FAB फैब, LAB लैब, NAB नैब, TAB टैब, BAD बैड, DAD डैड, HAD हैड, LAD लैड, MAD मैड, BAN बैन, CAN कैन, FAN फैन, MAN मैन, PAN पैन, BAT बैट, CAT कैट, FAT फैट, HAT हैट, MAT मैट, BALL बाल, CALL कॉल, FALL फॉल, HALL हॉल, MALL मॉल, BATE बेट, DATE डेट, FATE फेट, GATE गेट, HATE हेट. सभी बच्चों ने अच्छे से रीडिंग करनी है. ओके बेटा, थैंक यू. हैव अ नाइस डे.